Let's start. Here is the drill of chapter 2, research method and statistics. Here is a question number 1. In a double blind experimental design, which of the following would be true? Now let's check. Yes, you are right. The answer is D. So by definition, a double blind experimental design is one in which neither the researcher nor the experimental subjects know whether the subject have been assigned to an experimental group or a control group. This is done to minimize the chance that either the researchers will influence the results through their own expectations or the subjects will influence the result by trying to act in accordance with what is thought to be desired. So that's why choice D is the correct option. Choice B describes the single blind experimental design and choice E is completely nonsensical. So ये क्या हुआ, E हमारे पास एक nonsensical है और B हमारे पास वैसे ही single blind experiment को describe कर रही है और ठीक हो गया. Question number 2. In a normal distribution of scores, approximately what percentage of all scores will occur within one standard deviation from the mean? What is the correct answer? Okay, you all are right. It's B. So let me explain. In a normal distribution curve, about 68% of all scores will fall within one standard deviation of the mean. This includes the scores both above and below the mean. Choice A is the percentage that would occur between the mean and one standard deviation above or below it only. And the C is the percentage that would occur within two standard deviations of the mean. And the D and E are incorrect. We can't explain these terms. Question number 3. A type 2 error involves. So the answer is B. So this is the definition of type 2 error. Basically B में type 2 error की definition लिखी हुई है जिसमें हम ये conclude करते हैं कि कोई difference नहीं है, इनफैक्ट लेकिन असल में वहाँ पर difference होता है. So choice A is the definition of type 1 error and choice E is an erroneous conclusion drawn when in fact a type 1 error has been made. So जो आपने E select किया वो basically एक ऐसा conclusion है जो type 1 error से निकलता है. Now the question number 4. Which of the following would not be considered essential for a proposed research design to meet the requirements for ethicality? Correct answer is C. Explain karte hain abhi is answer ko. All of the other answers are standard tenets for designing and carrying out the ethically acceptable research. ठीक है, वो तो स्टैंडर्ड टेनेट्स हैं कि हम किस तरह से एक एक्सेप्टेबल रिसर्च एथिकली डिज़ाइन कर सकते हैं या कैरी कर सकते हैं. बट हमने पूछा था वुड नॉट बी कंसीडर्ड. ठीक है, तो इसमें हमें आना है चॉइस सी. चॉइस सी हैज़ नथिंग टू डू विद एथिक्स. चॉइस सी ही एक ऐसी ऑप्शन है जहाँ पे हम एथिक्स के साथ कुछ भी नहीं कर रहे हैं. दो इट वुड नॉट बी अ वेरी गुड फॉर द रिसर्च डिज़ाइन इन अनदर वे. If both the subjects and the researchers know which of the former would be part of the experimental group, there would be a great likelihood of expectancy effects confounding the study. ठीक है, तो ये चॉइस ही एक ऐसी ऑप्शन थी जिसमें हम एथिक्स के साथ नहीं जा रहे, इसमें हमारी अपनी मर्जी होती है कि हम सब्जेक्ट को किस ग्रुप में रखें और किस में ना रखें, जबकि बाकी सारी ऑप्शन जो थी वो एथिकली एक्सेप्टेबल रिसर्च से रिलेटेड थी. Question number 5. The correlation between two observed variables is -0.84. From this, it can be concluded that. Correct answer is B. You are right. Correlation of -0.84 implies that as one variable increases, the other is likely to decrease. Positive correlation indicates that two variables vary directly, while negative correlation indicates that two variables vary inversely. So remember the famous research statement, correlation does not imply causation. ये एक बड़ी famous researcher की statement थी, correlation does not imply causation.
then you will know that neither D or E is correct. So जब हम इस स्टेटमेंट को ध्यान में रखेंगे तो D और E दोनों ही इनकरेक्ट हो जाएंगे क्योंकि इसमें काजिज बताई नहीं है. क्वेश्चन नंबर 6. A study seeks to find the effects of video games on violent behavior. The researcher creates an experimental design in which 100 random participants play violent video games and another 100 play non-violent video games for 1 hour. The researcher then records that and observes the behavior of the subjects. The behavior of the subject is known as the, so the correct option is C, dependent variable. So I think इसको ज़्यादा explain करने की ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि यहाँ पे हम सब्जेक्ट के बिहेवियर को ही मेजर कर रहे हैं और इसमें इंडिपेंडेंट क्या है वो वीडियो गेम्स हैं. हमने एक को वीडियो गेम्स दी हैं और वायलेंट और एक को नॉन वायलेंट, उनका भी बिहेवियर पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, चेंज हो रहा है या नहीं. सो डेफिनेटली बिहेवियर इज अ डिपेंडेंट वेरिएबल. क्वेश्चन नंबर 7. अ स्टडी दैट एनालिसिस द इफेक्ट ऑफ हार्ट डिजीज इन डिफरेंट रीजन्स ऑफ द कंट्री एंड सोशियो इकोनॉमिक स्टेटसेस इज कॉल्ड. सो द करेक्ट ऑप्शन इज डी, क्रॉस सेक्शनल स्टडी. इसमें हम डिफरेंट रीजन्स और डिफरेंट कंट्री के डिफरेंट सोशो इकोनॉमिक स्टेटस के लोगों को एक ही दफ़ा में स्टडी कर रहे हैं तो इसको हम क्रॉस सेक्शनल स्टडी कहते हैं. अगर हम एक ही टाइम में स्टडी ना करें और इनको लॉन्गिट्यूडनल लेके चलें और सेम पार्टिसिपेंट्स रहें हमारे हर दफ़ा तो हम इसको लॉन्गिट्यूडनल स्टडी कहेंगे. सो आई होप कि इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है. अब यहाँ पे हमने क्या करना है, सर्कल कर लेना है कीवर्ड्स को डिफरेंट रीजन्स एंड सोशियो इकोनॉमिक स्टेटसेस. सो द सिंस द स्टडी सीक्स टू लुक एट डिफरेंट बैकग्राउंड्स एंड रीजन्स ऑफ द कंट्री दे आर सीकिंग टू मेजर अ लार्ज क्रॉस सेक्शनल पॉपुलेशन. लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज मेजर द सेम सब्जेक्ट्स ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम एंड देयर इज नो लैप्स इन टाइम हियर. सो एलिमिनेट ए. There is not enough information about the design of this study to know if it is experimental or not, though it's most likely correlation. So eliminate B and C as well. Choice E, a case study. Study is only one subject or a few subjects at a time. This is not true of this study. So the correct answer is D. Question number 8. When graphing the distribution of a study, the researcher notices that a disproportionate number of subjects scored low on their test, shifting the peak of the bell curve she was expecting. This is called a. So the correct option is A. किसी का भी ठीक नहीं है. So the correct answer is A. Why it's A? A normal bell curve has most of the data around the middle of the graph, creating a symmetrical bell shape. ठीक है, तो जिन्होंने सीखा उनको ये याद रखना है कि नॉर्मल कर्व में क्या होते हैं, हमारा डाटा जो होता है मिडिल में होता है सारे ज़्यादातर डाटा, तो एक बेल शेप बनती है प्रॉपर. सो सिंस दिस इज नॉट द केस तो हम एलिमिनेट कर देंगे सी को. इफ द पीक ऑफ द बेल कर्व इज नॉट सेंटर्ड बट रेदर इट इज लोअर एंड ऑफ द चार्ट, इट इज कॉल्ड अ पॉजिटिव स्क्यू. हमने यहाँ पे पहले ही कहा कि सब्जेक्ट स्कोर्ड लो ऑन देयर टेस्ट, डिसप्रोपोर्शनेट नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स स्कोर्ड लो ऑन देयर टेस्ट, सो दैट्स व्हाई इट्स अ पॉजिटिवली स्क्यूड. पॉजिटिवली स्क्यूड में क्या होता है, जो हमारी टेल होती है ना वो राइट हैंड की तरफ बनती है, राइट साइड की तरफ टेल जाती है. ठीक है, तो ज़्यादातर जो सब्जेक्ट्स थे उन्होंने लो स्कोर किया, ज़्यादा सब्जेक्ट्स ऐसे थे. ठीक है, तो इस वजह से हमारे पास जो टेल है वो स्टार्टिंग में बनी है और ये जो शेप बनेगी हमारे पास स्क्यूड बनेगा वो पॉजिटिव स्क्यूड बनेगा, इसको पॉजिटिवली स्क्यूड कहेंगे. तो यहाँ पे आपने जो टर्म याद रखनी थी वो ये थी, डिसप्रोपोर्शनेट नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स स्कोर्ड लो ऑन देयर टेस्ट. ठीक है, तो अब यहाँ पे उनकी जो बेल कर्व थी ना वो शिफ्ट हुई है. कहाँ पे शिफ्ट हुई है, इन स्कोर्स की बेस पे ही आपने बताना है. इफ द कर्व सिट्स ऑन द राइट ऑफ द ग्राफ्स सेंटर इट्स अ नेगेटिव कर्व स्क्यू. नेगेटिव स्क्यू कब होती, जब हमारा जो कर्व था कर्व साइड थी वो राइट साइड पर होती. द कर्व डिस्क्राइब्ड हियर इज अ पॉजिटिव स्क्यू सिंस मैनी सब्जेक्ट्स स्कोर्ड लो टोटल्स. द करेक्ट आंसर इज ए.
क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करना था कि ज़्यादातर सब्जेक्ट्स ऐसे थे जिन्होंने लो स्कोर किया, और बहुत कम ऐसे होते हैं जिन्होंने अचानक ही बहुत ज़्यादा नंबर ले लिए, तो अचानक से बेल ऊपर जाती है और फिर नीचे आ जाती है ठा करके। ठीक है, नाउ द क्वेश्चन नंबर 9। साइकोलॉजिस्ट जनरली प्रेफर द एक्सपेरिमेंटल मैथड टू अदर रिसर्च मैथड्स बिकॉज। ओके, सो द करेक्ट आंसर इज बी। एक्सपेरिमेंट्स कैन शो काज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। सो लेट मी एक्सप्लेन। साइकोलॉजिस्ट जनरली प्रेफर द एक्सपेरिमेंटल मैथड टू अदर रिसर्च मैथड्स बिकॉज एक्सपेरिमेंट्स कैन शो काज इफेक्ट रिलेशनशिप। द हाल मार्क्स ऑफ ऑल एक्सपेरिमेंट्स आर द एबिलिटी टू मैनिपुलेट द इंडिपेंडेंट वेरिएबल, रैंडमली असाइन सब्जेक्ट्स टू कंडीशंस एंड एलिमिनेट और कंट्रोल द डिफरेंसेज बिटवीन कंडीशंस, एंड व्हेन दीज स्टेप्स आर टेकन disparities between the experimental and control groups can be attributed to the independent variable. The only thing that differed between the groups, so no other research method allows for the control necessary to make such an attribution, and that's why none of the other statements are true. यहाँ पे जितनी भी statements इसके B के अलावा जितनी भी सारी लिखी हुई हैं वो सारी गलत हैं। ठीक है, question number 10। थियोरेटिकली रैंडम असाइनमेंट शुड एलिमिनेट। वैसे करेक्ट आंसर डी ही है मरियम। अगर हम रैंडम असाइनमेंट्स देंगे ना तो बहुत सारे कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स एलिमिनेट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हम रैंडम असाइनमेंट की बात कर रहे हैं, रैंडम सैम्पलिंग की बात नहीं कर रहे हैं। ठीक हो गया। सो यहाँ पे आपने कीवर्ड को फोकस नहीं किया जिन्होंने ए कहा। अगर यहाँ पे रैंडम सैंपलिंग की बात होती तो फिर हम सैंपलिंग एरर के पास आ जाते, लेकिन हम रैंडम असाइनमेंट की बात कर रहे थे। तो रैंडम असाइनमेंट में हम बहुत सारे कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स होते हैं जिनको हम एलिमिनेट कर लेते हैं, जो सब्जेक्ट वाइज की तरफ हमें लेके जाते हैं ना, वो कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स एलिमिनेट हो जाते हैं। सो चॉइस डी, रैंडम असाइनमेंट शुड एलिमिनेट सब्जेक्ट रेलेवेंट कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स। सो सब्जेक्ट से रेलेवेंट जितने भी कन्फाउंडिंग वेरिएबल्स हैं वो एलिमिनेट हो जाते हैं, जैसे कि उनका कॉन्शियस हो जाना, उनका आई क्यू, उनका हेयर कलर फॉर एग्जाम्पल, सिंस इट वुड बी इम्पॉसिबल टू मैच पार्टिसिपेंट्स ऑन एवरी पॉसिबल डायमेंशंस। मैनी साइकोलॉजिस्ट यूज रैंडम असाइनमेंट बाई टेकिंग एडवांटेज ऑफ द लॉज ऑफ प्रोबेबिलिटी। रैंडम असाइनमेंट्स makes it likely that participants in the different conditions of an experiment will be equivalent. So random assignment does not relate to sampling or validity and has no impact on the need for statistics. बिल्कुल, random sampling error के लिए use होती है। तो यहाँ हमारे पास जो key term जिसको focus करना था वो था random assignment। हम randomly assign तभी करते हैं जब हम subject relevant जितने भी confounding variables हैं उनको eliminate कर सकें। सो क्वेश्चन नंबर 11। कालोटी एंड टाइमर आर लैब पार्टनर्स असाइन टू रिसर्च, हु इज फ्रेंडलियर, गर्ल्स और बॉयज। आफ्टर कन्वर्जिंग विद देयर फर्स्ट 10 पार्टिसिपेंट्स दे फाइंड दैट देयर फ्रेंडलीनेस रेटिंग्स ऑफन डिफर, विद विच ऑफ द फॉलोइंग शुड दे बी मोस्ट कंसर्न्ड। ओके, सो योर आंसर इज राइट, इट्स ए, रिलायबिलिटी। क्योंकि अब यहाँ पर जो ज़्यादा उनको फोकस करना है, जो कंसर्न पॉइंट है कि वो स्केल तो एक ही यूज़ कर रहे हैं लेकिन उनके पास जब वो डिफरेंट लोगों पर अप्लाई कर रहे हैं तो उसके रिजल्ट सेम नहीं आ रहे, तो दैट मीन्स कि वो स्केल ही रिलायबल नहीं है, हम उसको रीअप्लाई नहीं कर सकते, री यूज़ नहीं कर सकते। द वे ऑफ मेजरिंग फ्रेंडलीनेस इज नॉट रिलायबल। वो जिस वे से ये फ्रेंडलीनेस मेजर कर रहे हैं वो रिलायबल नहीं है। रिलायबिलिटी रेफर्स टू द कंसिस्टेंसी ऑफ अ मेजर। Since they disagree so often, their measure is not consistent. In all likelihood, they need to operationalize their dependent variable more clearly. Reliability is sometimes confused with validity. So keep in mind, validity refers to the accuracy of a measure, which in this case is whether they are actually measuring friendliness. कि यहाँ पर ये फ्रेंडलीनेस को मेजर कर रहे हैं तो उनके पास वो जिस भी वे से मेजर कर रहे हैं वो भी रिलायबल नहीं है, क्योंकि उनके रिजल्ट्स रेटिंग जो है वो जब भी मेजर करते हैं वो रेटिंग डिफरेंट आती है। क्वेश्चन नंबर 12। विच ऑफ द फॉलोइंग हाइपोथेसिस वुड बी मोस्ट डिफिकल्ट टू टेस्ट एक्सपेरिमेंटली।
Now here are different hypotheses in front of you. Which one hypothesis is not possible to test by an experiment? Answer is right. Divorce makes children more independent. तो सबसे पहले तो हमें ये सिचुएशन क्रिएट करनी पड़ेगी because we are going to do an experiment. एक्सपेरिमेंट में डाइवोर्स करवाना और फिर उसमें बच्चों को चेक करना कि वो बच्चों को इंडिपेंडेंट करती है या नहीं. सो ये एथिकली भी एक ठीक नहीं है और ये हम कर भी नहीं सकते. मतलब हमें बहुत सारे जोड़ों को पहले डाइवोर्स दिलवानी होगी. सो द करेक्ट आंसर इज ई. इट वुड बी एक्सट्रीमली डिफिकल्ट टू टेस्ट वेदर पेरेंटल डाइवोर्स कास्ट चिल्ड्रन टू बिकम मोर इंडिपेंडेंट बिकॉज इट इज एसेंशियली इम्पॉसिबल टू मैनिपुलेट द इंडिपेंडेंट वेरिएबल. That is divorce. We would try to recruit parents to be in our experiment and told them that half would be assigned to divorce and the other half to stay married. It is unlikely that any would consent to participate. अगर हम इस तरह की कोई condition रखते हैं तो parents तो participate करने से इनकार कर देंगे. That how you can say that we are divorced? How we are not agreeing for this condition. So if you wanted to compare children whose parents had divorced with children from intact families, you could conduct a quasi experiment. In a quasi experiment, the researcher is unable to manipulate the independent variable, but tries to control as many other factors as possible. So अगर हम इस तरह की research करना भी चाहें तो हम experiment lab में नहीं कर सकते. हम field experiment कर सकते हैं. एक questionnaire develop करके हम वो questionnaire fill करवा सकते हैं. ठीक है. So the other four examples are relatively easy to study experimentally as the independent variables. Color, exercise, exposure to violent television and studies are not difficult to manipulate. 13. Professor Ma wants to design a project studying emotional response to date rape. He advertises for participants in the school newspaper. Informs them about the nature of the study, gets their consent, conducts an interview and debrief them about the results when the experiment is over. If you were on the IRB is the board, I have told you about that, which ethical consideration would you most likely have the most concern about in Professor Ma's studies? Ma's, that's right, your answer, confidentiality. Professor Ma would need to be particularly careful to ensure the participants' confidentiality in this study, since it deals with a controversial and possibly embarrassing subject. So there is no indication that Professor Ma informs the participants or deceive them in any way. Confounding variables are the concern for the variability of the study, but not an ethical consideration. The study does have a clear scientific purpose. सो साइंटिफिक पर्पज़ है ये हमें पता है. कंफाउंडिंग वेरिएबल्स की बात नहीं की हमने इसमें. डिसेप्शन भी नहीं है और क्वेश्चन भी नहीं है. सो दैट इज़ ओनली द मैटर ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी. क्वेश्चन नंबर 14. सम साइकोलॉजिस्ट कंसीडर स्टैनले मिलग्राम्स ओबीडियंस स्टडीज टू बी अनएथिकल बिकॉज ऑफ विच एथिकल कंसिडरेशन. आंसर इज राइट, रिस्क ऑफ लॉन्ग टर्म हार्म. Milgram's experiments involve considerable risk of long-lasting stress and anxiety for his subjects. जो भी एक्सपेरिमेंट क्रिएट किया था उससे जो उनके सब्जेक्ट्स हैं उनको लॉन्ग टर्म या लॉन्ग लास्टिंग स्ट्रेस और एंगजाइटी उनके सब्जेक्ट को हो सकती थी, हो सकता है हुई भी हो. The scientific purpose of Milgram's study is not disputed and he debriefed participants and provided for anonymity for individual results. ठीक हो गया. So these are correct options. Question number 15. One of the principal differences between the ethical guidelines for human and animal research is. The correct answer is also B. Explanation. Within the limits imposed by the guidelines, researcher can physically harm animals if the harm is justified by the nature of the experiments. So animals ko hum harm kar sakte hain physically, but human participants ko nahin kar sakte. So the deception is obviously not an issue applicable to animal research. Animal research mein waisi deception nahi hoti. Then researchers must keep suffering to a minimum. So any amount is not an appropriate response. That is about choice D. So that's why we are not selecting D.
Animal subjects must be chosen carefully from accredited commercial sources, and their environment must follow strict guidelines. So choice C and E are also incorrect. ठीक है. Then the question number 16. Lily scored 145 on an IQ test with a mean of 100 and a standard deviation of 15. What is her Z score? अगर हम 100 में से 145 को माइनस करते फिर तो माइनस साइन आता था, लेकिन हमारे पास जो स्कोर्स हैं जो उसको हम एक्स कहते हैं वो है 145, और जो हमारे पास मीन वैल्यू है वो तो 100 है. तो 145 में से 100 को माइनस करेंगे तो प्लस का साइन आएगा, माइनस तो नहीं आएगा ना. हम बड़ी में से छोटी को माइनस कर रहे हैं, सो द साइन वुड बी प्लस, और डिवाइड हम करेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन पे. ओके, सो लिलीज जी स्कोर इज प्लस 3. अब ये जी स्कोर होता क्या है? जी स्कोर मेजर्स द डिस्टेंस ऑफ अ स्कोर फ्रॉम द मीन. हमारे पास जो स्कोर है ना 145 स्कोर, इस जो हमारे पास मीन वैल्यू है इसका उससे डिफरेंस है कितना, तो ये कितना डिफरेंस है, प्लस 3 का डिफरेंस है. ये हमें बेसिकली ये बताता है. ठीक है, लिलीज स्कोर इज 3 स्टैंडर्ड डेविएशन अबव द मीन. स्टैंडर्ड डेविएशन बेसिकली वेरिएशन होती है ना, तो ये प्लस 3 का डिफरेंस है इसमें. सो ये जी स्कोर हमें ये बताता है. क्वेश्चन नंबर 17. व्हाट इज द मीडियन ऑफ द फॉलोइंग डिस्ट्रीब्यूशन या फिर सीरीज बी. सबसे पहले तो आपने इन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में करना था. ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर में करने के बाद हमारे पास ये कितने नंबर्स हैं, 2, 3, 4, 6, 7 और 9. ये हमारे पास टोटल 6 नंबर्स हैं, इवन नंबर्स हैं. इसमें से हमने दरमियान वाले दो सेलेक्ट करने थे और उन दो को 2 पर डिवाइड करना था, तो हमारे पास आंसर आ जाना था 5. तो सबसे पहले हम जो गलती करते हैं कि इनको असेंडिंग ऑर्डर में नहीं करते, उसके बाद हम ये नहीं गिनते कि ये इवन नंबर है या ऑड है. ओके, इतनी मुश्किल नहीं थी. अगर आपने इस कंसेप्ट को पढ़ा होता तो मीडियन निकालना तो बहुत ही आसान था. अभी तो हमारे पास फॉर्मूलाज नहीं होते, इतने बड़े बड़े क्वेश्चन होते हैं, 2 पेज पर जाके क्वेश्चन सॉल्व होता है और सारा कैलकुलेशन होती है, एक कैलकुलेशन गलत और सारा क्वेश्चन गलत. ओके जी, क्वेश्चन नंबर 18. ईमा स्कोर्स अ परफेक्ट 100 ऑन अ टेस्ट दैट एवरीवन एल्स फेल्स. इफ वी वर टू ग्राफ दिस डिस्ट्रीब्यूशन इट वुड बी. द करेक्ट आंसर इज अगेन सी, पॉजिटिवली स्क्यूड. ये पॉजिटिवली स्क्यूड है, ज्यादा सारे तो फेल हो गए हैं. ईमा परफेक्ट स्कोर इज एन आउटलायर एंड विल देयरफॉर स्क्यू द डिस्ट्रीब्यूशन. ठीक है, ये एक आउटलायर है. जितने पेपर्स हमने चेक किए उन सब में सारे लोग फेल हो गए हैं, लेकिन एक ईमा आई जिन्होंने परफेक्ट हाई स्कोर्स 100 किया. अब हम आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी थी, जब हम ग्राफ बनाते हैं तो क्या होता है ग्राफ में, ग्राफ में हम लोअर से हायर की तरफ जाते हैं. पहले लो स्कोर आने थे ना 20, 40, 60, 80, फिर 100 आना था. ठीक है, आउटलायर मीन्स कि जो आउटर साइड पे एक्स एक्सिस की तरफ जो हमारी लेफ्ट साइड राइट साइड पे जो स्कोर्स मूव हो रहे होते हैं ना, जीरो से स्टार्ट होते हैं, 100 की तरफ जाना था हमें. तो पहले 0, 20, 80, 40, 20, 40, 60, 80 और फिर 100. तो अब जितने सारे बच्चे फेल हुए वो जाहिर है 20 या 40 के अंदर ही होंगे ना वो सारे बच्चे. तो वो पहले तो ग्राफ बनाना आना चाहिए ना. मैंने बताया अभी था कल के ग्राफ कैसे बनाते हैं, मरियम को भी समझ नहीं आई. पहले ग्राफ बनाएं, ग्राफ में आप एक्स एक्सिस के ऊपर स्कोर लिखें 10, 20, 30, 40, 50, जीरो से स्टार्ट होके 100 की तरफ जाएंगे. और ईमा एक ऐसी स्टूडेंट थी जिन्होंने 100 स्कोर किया, बाकी सारे फेल हो गए. क्वेश्चन नंबर 19. जोस हाइपोथेसाइज़ दैट अ न्यू ड्रग ही हैज जस्ट इन्वेंटेड विल इनहेंस माइसिस मेमोरीज. He feeds the drug to the experimental group and gives the control group a placebo. He then times the mice as they learn to run through a maze. In order to know whether his hypothesis has been supported, Jos would need to use. So the correct answer is D. Inferential statistics. Jos needs to compare the performances of two groups using inferential statistics to determine whether or not the experimental group's performance was significantly better. ठीक है, तो हम inferential statistics के साथ जाएंगे. B में है descriptive statistics. Descriptive कैसे हो सकती है?
यहाँ पे आपने की पॉइंट जो देखना था वो कह रहे हैं वेदर हिज हाइपोथेसिस हैज बीन सपोर्टेड। जब भी हम कहीं हाइपोथेसिस की बात करेंगे कि हमारा हाइपोथेसिस जो रिजल्ट्स हैं वो हाइपोथेसिस को सपोर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे, तो हम हमेशा इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स यूज़ करते हैं। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स हाइपोथेसिस को सपोर्ट नहीं करता, बिल्कुल हाइपोथेसिस जहाँ टेस्ट करते हैं वहाँ इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स होती है। क्वेश्चन नंबर 20, विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एग्जाम्पल ऑफ रैंडम सैम्पलिंग। इनमें से कौन सी रैंडम सैम्पलिंग की एग्जाम्पल है? नंबर वन, पिकिंग आउट ऑफ अ हैट टू असाइन ईच ऑफ थ्री क्लासेस टू एन एक्सपेरिमेंटल कंडीशन, हैविंग अ कंप्यूटर जनरेट अ रैंडम लिस्ट ऑफ 100 हाई स्कूल स्टूडेंट्स अप्रोचिंग एनी 50 स्टूडेंट्स ड्यूरिंग सिक्स्थ पीरियड लंच। इन तीनों एग्जाम्पल्स में से रैंडम सैम्पलिंग की एग्जाम्पल कौन सी है? ओके, सो द करेक्ट आंसर इज बी, टू ऑनली। बी ऑफ द थ्री मैथड प्रेजेंटेड ओनली हैविंग अ कंप्यूटर जनरेट अ रैंडम लिस्ट ऑफ नेम्स ऑफ एन एग्जाम्पल इज एन एग्जाम्पल ऑफ रैंडम सैम्पलिंग। द फर्स्ट एग्जाम्पल इलस्ट्रेट्स रैंडम असाइनमेंट एंड नॉट रैंडम सैम्पलिंग। फर्स्ट एग्जाम्पल रैंडम असाइनमेंट की है, रैंडम सैम्पलिंग की नहीं है, ठीक है। सो द सैम्पलिंग इज अ प्रोसेस ऑफ चूजिंग अ ग्रुप ऑफ पार्टिसिपेंट्स फ्रॉम अ पॉपुलेशन। वंस सैम्पलिंग हैज बीन कम्प्लीटेड वन माइट असाइन द पार्टिसिपेंट्स टू कंडीशंस एज डिस्क्राइब इन एग्जाम्पल नंबर वन। फाइनली अप्रोचिंग 50 स्टूडेंट्स ड्यूरिंग अ लंच पीरियड डज नॉट कॉन्स्टिट्यूट रैंडम सैम्पलिंग इवन इफ द पर्सन हु पिक्स द पीपल ट्राइज टू डू सो रैंडमली। रिमेंबर दैट द वर्ड रैंडम हैज अ वेरी स्पेसिफिक मीनिंग इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ रिसर्च। रैंडम सैम्पलिंग मीन्स दैट ऑल मेंबर्स ऑफ द पॉपुलेशन हैड एन इक्वल चांस ऑफ बीइंग सिलेक्टेड and people are unable to be so, okay? The question number 21, when Kenzo conducts an experiment to see whether fear makes mice run through mazes faster, he first select a sample of 60 mice and then divided them into a control group and an experimental group, which cannot be a confounding variable. Okay, the answer is C. Now let's check. Yes, you are right. The population from which he selected his subjects. देखिए माइसिस स्टार्ट में फास्ट कैसे थे, हो सकता है कोई कन्फाउंडिंग वेरिएबल हो, उन्हें कुछ नज़र आ रहा हो या वो समझ रहे हो वहाँ से इस्केप चाहते हैं इसलिए वो शुरू में तेज़ दौड़े, तो वहाँ पे कोई भी कन्फाउंडिंग वेरिएबल हो सकते हैं उनके फास्ट रन करने के पीछे। माइस कब मेज में भागता है, तो इसमें भी कोई ना कोई रीज़न हो सकती है। सो द ओनली वेरिएबल विच इज़ नॉट कन्फाउंडिंग, जिसको हम वेरिएबल भी नहीं कह सकते, वो है पॉपुलेशन जहाँ से हमने उनको सेलेक्ट किया है। सो वहाँ पे ये कोई भी कन्फाउंडिंग वेरिएबल इसमें समझ में नहीं आता, ठीक है। सो यही सब इसमें लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 22, ओलिविया अ नर्सरी स्कूल स्टूडेंट हाइपोथेसाइज़ेस दैट बॉयज हैव फाइट्स विद द फिंगर पेंट्स मोर देन गर्ल्स डू। She tests her hypothesis by casually watching the finger painting table for 3 days of nursery school. What method is she using? Yes, you are right. It's naturalistic observation. यहाँ पर वो किसी भी इंडिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट वेरिएबल को कहीं पे एक्सप्लेन नहीं किया हुआ, किसी चीज़ को वो मैनिपुलेट नहीं कर रही हैं, यहाँ पे कोई सर्वे वो कंडक्ट नहीं कर रही हैं, किसी एक्सपेरिमेंट की बात नहीं की, कोई क्वेश्चन एयर नहीं है, कोई एक सिंगल सब्जेक्ट को स्टडी नहीं कर रही, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं इसमें, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये लाइन नहीं करती, जस्ट एक नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन है। एथनोग्राफी क्या होती है ये भी हमें पता है कि ये एक रिसर्च की टाइप है जहाँ पर रिसर्च खुद को किसी और कल्चर में, पहले तो खुद को उस कल्चर के अकॉर्डिंग ढालते हैं, उसके बाद वहाँ के कल्चर को डिस्क्राइब करते हैं। सो एथनोग्राफी इज अ मेथड मोस्ट कॉमनली एम्प्लॉयड बाय एंथ्रोपोलॉजिस्ट, ये क्वालिटेटिव रिसर्च टाइप होती है। क्वेश्चन नंबर 23, टालिया कलेक्ट्स सर्वे डेटा दैट इंडिकेट्स दैट स्टूडेंट्स हु स्पेंड मोर टाइम प्रिपेयरिंग फॉर द साइकोलॉजी टेस्ट टेंड टू स्कोर बेटर देन अदर स्टूडेंट्स। जेन कैन नाउ कंक्लूड दैट आंसर इज बी, सिग्निफिकेंस की तो हमने बात ही नहीं की कहीं पे। ये तो जेन ने खुद से कंक्लूड किया है
इसका मतलब है कि जो हम जितना टाइम हम पढ़ते हैं प्रिपरेशन करते हैं उसका और एग्जाम ग्रेड का आपस में कोई ना कोई रिलेशनशिप ज़रूर होता है। ठीक है, अब इसमें इसमें कहीं नहीं बताया हुआ कि हमें स्टडी करेंगे तो ही हमारे एग्जाम्स के ग्रेड्स इम्प्रूव होंगे। ठीक है, और सिग्निफिकेंट कोरिलेशन सिग्निफिकेंस की हमने वैसी बात नहीं की, जब तक वो खुद नहीं रिजल्ट निकालेंगी वो नहीं कह सकती कि सिग्निफिकेंट कोरिलेशन है। ये भी इसमें ऐसी भी कोई बात नहीं हम कह सकते कि ऐसा भी नहीं होता कि वो लोग जो स्टडी नहीं करते उनके एग्जाम में गंदे ग्रेड आते हैं, ऐसा भी नहीं है। सो बेटर स्टूडेंट्स टेंड टू स्टडी मोर, जो स्टूडेंट ज़्यादा अच्छे होते हैं वही ज़्यादा स्टडी करते हैं, सो ऐसी भी कोई बात नहीं है। ठीक है, तो ये सारी बातें यहाँ पर गलत हो जाती हैं। सो द ऑनली कंक्लूजन इज आर रिलेशनशिप एग्जिस्ट बिटवीन स्टडिंग एंड एग्जाम ग्रेड्स। सो यहाँ पर भी ये सभी एक्सप्लेन किया है जो मैंने आपको बताया है। क्वेश्चन नंबर 26, थ्योरीज परमिट रिसर्चर्स टू मूव फ्रॉम, जो आपको अलग लग रहा है ना वही ठीक है, डिस्क्रिप्शन टू अंडरस्टैंडिंग। थेरीज होती हैं हमें समझ में नहीं आती हैं अक्सर, तो हम उन थेरीज को डिस्क्राइब करते हैं ताकि उन थेरीज की और अच्छे से समझ आ सके। सो द करेक्ट आंसर इज डी, डिस्क्रिप्शन टू अंडरस्टैंडिंग। हम थेरीज को जो हमें थेरीज होती हैं वो हमें अलाउ करती हैं कि हम इसको उसकी जो भी थेरी की डिस्क्रिप्शन है उसको भी समझें, उसके बाद उसको फर्दर डिस्क्राइब करें ताकि दूसरे लोग उसको और अच्छे से समझ सकें। ठीक है, डिस्क्रिप्शन टू अंडरस्टैंडिंग, हम रिसर्च इसीलिए करते हैं ताकि हम इस थ्योरी को और अच्छे से समझ सकें। क्वेश्चन नंबर 27, रिसर्चर्स मस्ट डिस्क्राइब द एक्शंस दैट विल बी टेकन टू मेजर और कंट्रोल ईच वेरिएबल इन देयर स्टडीज, इन अदर वर्ड्स दे मस्ट, आंसर इज राइट, वी विल प्रोवाइड ऑपरेशनल डेफिनेशंस ऑफ देयर वेरिएबल्स। ठीक है, एक ऑपरेशनल डेफिनेशन होती है, एक कंसेप्चुअल डेफिनेशन होती है, जो हम इंट्रोडक्शन में डिफरेंट लिटरेचर से पढ़ पढ़ के लिखते हैं कि इस वेरिएबल का ये मतलब है, ये मतलब है, दीज आर द कंसेप्चुअल डेफिनेशंस। लेकिन हम इसको मेजर को किस तरह से यूज करें, कैसे कंट्रोल करेंगे, दैट इज द ऑपरेशनल डेफिनेशन। क्वेश्चन नंबर 28, अ रिसर्चर फाउंड दैट क्लाइंट्स हु वर रैंडमली असाइंड टू सम सेक्स ग्रुप्स पार्टिसिपेटेड मोर इन ग्रुप थेरेपी सेशंस देन क्लाइंट्स हु वर रैंडमली असाइंड टू कोर ग्रुप इन दिस एक्सपेरिमेंट द इंडिपेंडेंट वेरिएबल वाज, द करेक्ट ऑप्शन इज बी, वेदर और नॉट द ग्रुप वाज सेम सेक्स और क्विट। सो ये हमारे पास क्या था, इंडिपेंडेंट वेरिएबल था। क्वेश्चन नंबर 29, इन अ स्टडी ऑफ द इफेक्ट ऑफ अ न्यू टीचिंग टेक्निक ऑन स्टूडेंट अचीवमेंट टेस्ट स्कोर्स एन इम्पॉर्टेंट एक्सट्रेनियस वेरिएबल वुड बी द स्टूडेंट्स, आंसर इज सी, आईक्यू स्कोर्स। जब हम अचीवमेंट टेस्ट करते हैं ना, इंटेलिजेंस टेस्ट होता है फिर तो हमें पता है, लेकिन यहाँ पे अचीवमेंट टेस्ट आर समथिंग डिफरेंट, हम इसको पढ़ेंगे कि ये क्या होते हैं। यहाँ पर जो एक्सट्रेनियस वेरिएबल उनका आईक्यू स्कोर हो सकता है, सोशियबिलिटी डिफरेंट स्टूडेंट्स की डिफरेंट होगी, वहाँ पे एक्सट्रेनियस वेरिएबल की बात करें, सोशियबिलिटी का उस लैब में सोशियबिलिटी का कोई ताल्लुक नहीं, एथलेटिक स्किल्स का भी कोई ताल्लुक नहीं वहाँ पे, तो कहीं वो एक्सट्रेनियस वेरिएबल के तौर पे काम नहीं करेंगे, ना ही उनका हेयर कलर वहाँ पे काम करेगा। सो एक्सट्रेनियस वेरिएबल एनवायरनमेंट नहीं, और एनवायरनमेंट के अलावा जो पर्सन्स की अपने आईक्यू स्कोर होते हैं ना, उनके अपने जो उन्होंने आईक्यू स्कोर किया होगा वो भी एक एक्सट्रेनियस वेरिएबल हो सकते हैं, हो सकते हैं हमने उस अचीवमेंट टेस्ट में उनका आईक्यू टेस्ट पहले चेक किया हो, ठीक है कि इनका आईक्यू स्कोर बहुत अच्छा है, तो वो आई क्यू स्कोर्स जो है ना उनके, वो एक्सट्रेनियस वेरिएबल हो सकते हैं। वी आर टॉकिंग अबाउट द आई क्यू स्कोर्स, नॉट आई क्यू लेवल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30, वेन एवर यू हैव अ कोल्ड यू रेस्ट इन बेड टेक एस्प्रिन एंड ड्रिंक प्लेंटी ऑफ फ्लूइड्स, यू कांट डिटरमाइन विच रेमेडी इज मोस्ट इफेक्टिव बिकॉज ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग प्रॉब्लम्स, सो द करेक्ट आंसर इज सी। ठीक है, सो कन्फाउंडिंग ऑफ वेरिएबल्स, बहुत सारी चीज़ें हैं, अब आपको पता है एस्प्रिन लेंगे तो भी ठीक हो जाएगा, बहुत सारे फ्रूट्स लेंगे तो भी ठीक हो जाएगा, फलान खीर बना के खाएंगे तो भी ठीक हो जाएगा, अब इतने सारे इतनी सारी रेमेडीज़ हैं हमारे पास, अब हमें ये नहीं पता कि इनमें से इफेक्टिव कौन सी है, तो इसका इसका ये मतलब है कि जो प्रॉब्लम है वो है कन्फाउंडिंग ऑफ वेरिएबल्स। ये डिस्टॉर्टेड ऑफ सेल्फ रिपोर्ट डेटा, सेल्फ रिपोर्ट डेटा, सो आप कैसे बी कैसे सिलेक्ट किया आपने वहाँ पर, वो कह रही है सेल्फ रिपोर्ट डेटा, जब आप रेस्ट कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें बता रहे होते हैं, तो वो सेल्फ रिपोर्ट डेटा तो ना होगा ना। क्वेश्चन नंबर 31,
Which of the following correlation coefficients would indicate the strongest relationship between two variables? जो नियर टू वन होता है ना, प्लस और माइनस वन के नियर अबाउट जो फिगर होती है वो होता है स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशन. माइनस पॉइंट जीरो फाइव ये तो दूर दूर तक भी कोई स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशन नहीं है, तो इंतहाई वीक रिलेशन है. ओके, नंबर 32. अ साइकोलॉजिस्ट मॉनिटर्स अ ग्रुप ऑफ नर्सरी स्कूल चिल्ड्रन ड्यूरिंग द स्कूल डे, रिकॉर्डिंग ईच इंस्टेंसेस ऑफ हेल्पिंग बिहेवियर एज इट अकर्स विदाउट एनी इंटरवेंशन. द साइकोलॉजिस्ट इज यूजिंग देयर इज ग्रेट इट्स बी नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन, क्योंकि जहाँ पे हमने बता दिया है कि वो हर बिहेवियर को नोट कर रहे हैं और वहाँ पे किसी तरह की वो इंटरवेंशन भी नहीं कर रहे हैं, ना कोई इंटरप्ट कर रहे हैं, कोई सर्वे नहीं है, सो दैट्स अगेन इट्स अ नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन. नंबर 33. अमंग द एडवांटेजेस ऑफ डिस्क्रिप्टिव और कोरिलेशनल रिसर्च इज और आर, करेक्ट आंसर इज बी, बोथ ए एंड बी. सो ये डिस्क्रिप्टिव या कोरिलेशनल रिसर्च जो एक ऐसी रिसर्च है जिसमें हम एक्सपेरिमेंट किसी भी सर्कमस्टांस में यूज़ कर सकते हैं, वो अनएथिकल और इम्पॉसिबल नहीं होता. इसके अलावा हम सब्जेक्ट्स के बिहेवियर को नेचुरल और रियल वर्ल्ड सर्कमस्टांसिस में भी एग्जामिन कर सकते हैं, लेकिन जो सी है इसमें वो कह रहे हैं कैजुअली रिलेटेड, मतलब काज एंड इफेक्ट की बात कर रहे हैं, जबकि डिस्क्रिप्टिव या कोरिलेशनल रिसर्च में काज एंड इफेक्ट की बात नहीं होती. नंबर 34. Sampling bias exists when? Answer is B. The sample is not representative of the population. अगर आप sample select करने में थोड़ी सी biasness show करेंगे तो ये sampling bias कहलाएगी. Sampling bias that means कि आपने जो sample select किया वो population को represent नहीं कर रहा. Number 35. Critics of deception in research have assumed that deceptive studies are harmful to subjects. The empirical data on this issue suggests that. एक्चुअल में हम इस तरह की रिसर्च करते हैं तो ज़्यादातर पार्टिसिपेंट्स डिसेप्टिव स्टडीज जिनको हम स्टार्ट में कुछ नहीं बताते कि क्या था, लेकिन उनको हम एंड में बता देते हैं कि हमने ये चीज़ आपसे छुपाई, तो वहाँ पे ज़्यादातर पार्टिसिपेंट्स इस तरह की स्टडीज़ में ये रिपोर्ट करते हैं कि उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को बहुत ज़्यादा इंजॉय किया और उन्होंने इस चीज़ का क्या कहते हैं माइंड नहीं किया कि उनसे ये चीज़ छुपाई गई, क्योंकि उन्होंने एक्सपेरिमेंट को एंजॉय किया. और हम एक्सपेरिमेंट कब करते हैं, जब हमें आईआरबी बोर्ड अलाउ करता है, हम सारी एथिकल कंसिडरेशंस को फॉलो करते हुए एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो हम वहाँ पे डिसेप्टिव अगर ज़रूरी है डिसेप्शन तो हम वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बाद में हम जब डीब्रीफिंग करते हैं तो पार्टिसिपेंट्स हमें इस तरह का रिस्पॉन्स देते हैं. हमारे पास अब तक की रिसर्चिस के अकॉर्डिंग जितना भी एम्पिरिकल डाटा है वो यही बताता है कि स्टूडेंट जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो यही कहते हैं कि हमने इस रिसर्च को बहुत एंजॉय किया. नंबर 36. बिल्कुल अजीब है, लेकिन अगर आप थीम्स एंड वेरिएशंस की बुक को उठा के पढ़ेंगे तो वो आपको कहेगा कि ये बिल्कुल अजीब नहीं है. एविडेंस यही कहता है. नंबर 36. विच ऑफ द फॉलोइंग वुड नॉट बी इंक्लूडेड इन द रिजल्ट्स सेक्शन ऑफ अ जर्नल आर्टिकल. जर्नल आर्टिकल है या थीसिस है या कोई भी रिसर्च है, इन इसमें कौन सी चीज़ें जो रिसर्च के चैप्टर में इंक्लूडेड नहीं होती. सो द करेक्ट आंसर इज डी, उन रिजल्ट्स की क्या इंटरप्रिटेशन है, उनकी क्या इवैल्यूएशन है और उस जो भी हमने डाटा लिया उसकी क्या इम्प्लीकेशंस हैं, ये सारी चीज़ें रिजल्ट के चैप्टर में नहीं होती, रिजल्ट के सेक्शन में नहीं होती, ये सारी चीज़ें डिस्कशन के सेक्शन में होती हैं. सो द करेक्ट आंसर वाज डी, ऊपर वाली तीनों चीज़ें रिजल्ट के चैप्टर में होती हैं. ओके जी, नाउ हेयर इज आई थिंक लास्ट क्वेश्चन, एनेक्डोटल एविडेंस. अब एनेक्डोटल एविडेंस क्या होता है, द करेक्ट आंसर इज बी. सो एनेक्डोटल डेटा में क्या होता है, कंक्रीट होता है, विविड होता है, मेमोरेबल होता है, इससे हम दूसरे लोगों को इन्फ्लुएंस भी बड़ी आसानी से कर लेते हैं, हम बताते ही ऐसे हैं कि वो कहते हैं यार बिल्कुल सच कह रहा है, और ये जो भी सच बता रहा है वो बिल्कुल फ्लॉड होता है और अनरिलायबल होता है, जिसपे हम लोग बहुत आसानी से बिलीव कर लेते हैं. So all of the above is the anecdotal evidence. All of the above are anecdotal evidences. The quiz is end. Keep watching, keep learning and follow your curiosity and don't forget to subscribe. Thank you.